अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तारिक शहज़ाद ख़ान। आज मैं रिव्यू कर रहा हूँ मैसी ट्रैक्टर 260 का। आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक ज़रूर करें। और ये ट्रैक्टर है मैसी 22 मॉडल। डिमांड भी इसकी 22 लाख डिमांड है। इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं। मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक ज़रूर करें। ऑनर का नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आप इस पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस जगह की लोकेशन ज़िला खुशाब रोडा में ये ट्रैक्टर खड़ा हुआ है। इस ट्रैक्टर का सारा सामान और उनका कहना है कि उतर जाएगा और सिर्फ ट्रैक्टर की कीमत 22 लाख है। ऑनर का नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, इस पर रब्ता करके आप मंगवा सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक ज़रूर करें। ऑनर का कहना है कि सिर्फ 75 किलोमीटर चला हुआ है ये ट्रैक्टर। आप इसमें स्क्रीन पे देख सकते हैं मीटर भी, और बिल्कुल न्यू कंडीशन है इसकी। और इसका बम्पर सीटें ये उतर जाएंगी। ऑनर का कहना है कि सिर्फ ट्रैक्टर 22 लाख का है। 22 लाख इसकी डिमांड है। 22 मॉडल मैसी ट्रैक्टर। जिस भाई को भी चाहिए ऑनर का नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक ज़रूर करें। मैं इंशाल्लाह इसी तरह ट्रैक्टरों के अच्छे रिव्यू लेके आता रहूँगा। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।